जय श्री राम मित्रों। डिक्टेशन स्टार्ट। अपील के तथ्यों के अनुसार अपीलार्थी देशवादी के पक्ष कथन के अनुसार वादपत्र में वर्णित भूमि मूल रूप से लाखन सिंह की थी, जिसकी 3 पुत्रों अर्थात दीनदयाल सिंह, जालिम सिंह और कुंजन सिंह को अपने पीछे छोड़कर मृत्यु हो गई थी। दीनदयाल सिंह की कथित रूप से अपने पिता के जीवन काल के दौरान निसंतान मृत्यु हो गई थी और उसके अन्य भाई अर्थात जालिम सिंह की भी एक पुत्र रामनाथ सिंह और 2 पुत्रियों संपतिया और सोनिया को अपने पीछे छोड़कर मृत्यु हो गई थी। जहाँ तक तीसरे पुत्र कुंजन सिंह का संबंध है, उसकी कथित रूप से निसंतान मृत्यु हो गई थी, किंतु अपनी मृत्यु से पूर्व उसने अपने हिस्से की भूमि तारीख 10 जुलाई 1978 के एक दान विलेख के आधार पर संपत्तिया को दान में दे दी थी, जिस पर उसका कब्जा हो गया था। सलेहरी पत्नी सत्यनारायण प्रसाद ने स्वयं को स्वर्गीय कुंजन सिंह की पुत्री होने का दावा करते हुए पूर्वोक्त दान को अपास्त करने के लिए और पैतृक संपत्ति में अपने हिस्से के विभाजन के लिए एक विभाजनवाद फाइल किया था। उस वाद में संपत्तिया दुलारी देवी रामनाथ और सोनिया को प्रत्यर्थी देश प्रतिवादी
पक्षकार के रूप में अभियोजित किया गया था विराम। कार्यवाहियों के लंबित रहने के दौरान रामनाथ की मृत्यु हो गई थी और केवल संपत्तियां ने वाद में प्रतिवाद किया था विराम। वाद को खारिज कर दिया गया था और यह अभी निर्धारित किया गया था कि सलेहरी कुंजन सिंह की पुत्री नहीं है और उसका संपत्तियों में कोई अधिकार नहीं है विराम। सलेहरी ने एक हक आवेदन फाइल किया जिसे खारिज कर दिया गया विराम। संपत्तियां द्वारा एक रजिस्ट्रीकृत विक्रय विलेख द्वारा कुल 3 बीघा 6 कट्ठा 3 धुर्स भूमि अपीलार्थी देशवादी को 25,000 रुपये की राशि में बेच दी गई थी और अपीलार्थी देशवादी को वाद संपत्ति पर काबिज कर दिया गया था विराम। जुलाई 1995 में जब प्रत्यर्थी देश प्रतिवादियों ने अपीलार्थी देशवादी की वाद संपत्ति के कब्जे में हस्तक्षेप करना आरंभ कर दिया और पूछताछ करने पर यह उजागर हुआ कि हस्तक्षेप का दावा संपत्तियां और सलेहरी के बीच हुई एक समझौता डिक्री के आधार पर किया गया है, जो पटना उच्च न्यायालय के समक्ष फाइल द्वितीय अपील में निष्पादित की गई थी विराम। अपीलार्थी देशवादी ने चतुर्थ उपदेश न्यायाधीश छपरा के समक्ष यह घोषणा करने की इच्छा करते हुए वाद फाइल किया गया था कि 1988 की द्वितीय अपील संख्या 495 में उच्च न्यायालय द्वारा तारीख 15 सितंबर 1994 को पारित की गई समझौता डिक्री अवैध
अप्रवर्तनीय है और कपट तथा दुर्व्यपदेशन द्वारा अभिप्राप्त की गई थी। विराम। स्टॉप। धन्यवाद।